अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम बैक टू इन्फो उस्ताद यूट्यूब चैनल। मैं हूं मुमताज़ रफ़ीक और आज की वीडियो में हम बात करेंगे FIA असिस्टेंट लोअर डिवीज़न क्लर्क एंड अपर डिवीज़न क्लर्क के टेस्ट पैटर्न की। टेस्ट में कौन कौन सी चीज़ें होंगी और मोस्ट इम्पॉर्टेंट कि आपका जो टाइपिंग टेस्ट होगा उसकी तैयारी आपने कैसे करनी है। ठीक है, इसके अलावा कुछ और बातें भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। मेरे साथ रहिएगा, वीडियो को आखिर तक वॉच कीजिएगा। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आ रहे हैं तो चैनल को लाजमी विजिट कीजिएगा। आपको अच्छा लगता है, आपके काम का है तो सब्सक्राइब भी लाजमी कीजिएगा। और अगर वीडियो पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। तो अब बात कर लेते हैं FIA टेस्ट असिस्टेंट लोअर डिवीजन क्लर्क और अपर डिवीजन क्लर्क की। सबसे पहले आपको ये पता ही होगा कि ये टेस्ट जो है, मैं बताता आ रहा हूँ कि एक CBT बेस्ड कंप्यूटर पे टेस्ट लिए जाएंगे। MCQ टेस्ट होगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, राइट। और असिस्टेंट के टेस्ट के लिए आपका सिर्फ रिटर्न टेस्ट होगा। ठीक है, इसका कोई टाइपिंग टेस्ट नहीं होगा। और ये 15 स्केल की असामी है, 17 सीटें हैं इसकी ओवरऑल पाकिस्तान में। ठीक है, फर्दर ये सूबे वाइज सीटें डिस्ट्रीब्यूट हैं और आप देख सकते हैं इसके एडवर्टाइजमेंट में। और असिस्टेंट के टेस्ट में अगर आप क्वालिफाई कर जाते हैं, आपको ये जॉब मिल जाती है, तो ये भी ज़रूरी है कि आपने एक साल के अंदर अंदर NITB, जो कि नेशनल इंफॉर्मेशन और टेक्नोलॉजी बोर्ड एक इदारा है, उसकी तरफ से आपने 6 वीक का कंप्यूटर का IT का कोर्स भी करना है, जिसमें MS ऑफिस भी शामिल होगा, राइट। तो ये था असिस्टेंट के हवाले से। अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं लोअर डिवीजन क्लर्क की। लोअर डिवीजन क्लर्क के लिए आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। ठीक है, और टाइपिंग टेस्ट के साथ साथ आप से पहले रिटर्न टेस्ट कंप्यूटर पे लिया जाएगा। आप उसमें कामयाब हो जाते हैं तो देन आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। टाइपिंग टेस्ट में आपकी स्पीड 30 वर्ड्स पर मिनट होनी चाहिए, राइट। और 30 वर्ड्स पर मिनट की स्पीड आपने कैसे करनी है, अगर आप नए हैं, आपको टाइपिंग का नहीं पता, तो आपने नेट पे जाके टाइपिंग मास्टर एक सॉफ्टवेयर है, उसको आपने डाउनलोड कर लेना है। आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा, राइट। आपने उसको इंस्टॉल कर लेना है और उसमें पैराग्राफ्स दिए होते हैं, उसमें टेक्निक्स बताई होती हैं कि कैसे आपने फिंगर्स को सेट करना है कीबोर्ड पे और आपने कैसे टाइपिंग स्पीड को सीखना है और इसको इनहेंस करना है। ठीक है, यहाँ पर एक टिप आपको देता चलूँ कि जब आप इस पे प्रैक्टिस करेंगे तो आपने अपनी स्पीड पे फोकस नहीं करना इनिशियली। स्पीड आपकी ऑटोमेटिक खुद ब खुद बढ़ती जाएगी। आपने फोकस किस पे करना है, आपने अपनी फिंगर्स पे फोकस करना है कि आपने कीबोर्ड पे वो फिंगर्स राइट जो की है उस पर आपने रखी हो। ठीक है, और आपका जो माइंड है वो आपकी फिंगर के हिसाब से यानी सिंक हो, आपकी फिंगर आपके माइंड के हिसाब से चले, तो आपकी स्पीड शुरू में आहिस्ता होगी। जैसे जैसे आपकी सेटिंग बनती जाएगी कीबोर्ड पे तो आपकी स्पीड ऑटोमेटिक तेज होती जाएगी। यहाँ पर दूसरी बात जो आपने माइंड में रखनी है वो ये कि इसमें काफ़ी सारे पैराग्राफ्स दिए होते हैं और उसमें आपने एक ही पैराग्राफ पे बार बार प्रैक्टिस नहीं करनी। उसकी वजह ये कि एक पैराग्राफ पे जब आप बार बार प्रैक्टिस करेंगे तो वो आपके माइंड में फिक्स हो जाएगा, वो आपको याद हो जाएगा और उस पर आपकी स्पीड तेज हो जाएगी। लेकिन उसका डिसएडवांटेज क्या है कि अगर आपकी स्पीड उसे एक स्पेसिफिक पैराग्राफ पे 40-50 वर्ड्स पर मिनट भी हो जाती है, तो एग्जाम में अगर उस पैराग्राफ से हट के कोई और पैराग्राफ आ जाता है तो आपके लिए 30 वर्ड स्पीड भी निकालना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो इसके लिए आपने मल्टीपल पैराग्राफ्स पे प्रैक्टिस करनी है और इतनी प्रैक्टिस करनी है कि आपकी घर में बैठकर स्पीड 40 से 45 वर्ड्स पर मिनट हो। तभी आप इस बात को मुमकिन बनाएंगे कि आप एग्जाम हॉल के अंदर जब टेस्ट देंगे और टाइपिंग टेस्ट, तो देन आपकी स्पीड 30 वर्ड्स 35 वर्ड्स पर मिनट की स्पीड तक निकलेगी। अगर आपकी इससे लो है, आपकी घर में 30-35 वर्ड्स पर मिनट है, तो बहुत मुश्किल है कि आप 30 वर्ड्स पर मिनट एग्जाम के अंदर टाइपिंग स्पीड कर सकें। तो ये दो तो हो गई टिप्स कि आपने कैसे अपनी जो स्पीड है उसको बढ़ाना है और टाइपिंग करनी है। और नेक्स्ट जो पोस्ट है वो हमारे पास अपर डिवीजन क्लर्क की है, जिसकी 24 असामियाँ हैं पूरे पाकिस्तान की और इसके लिए कोई टाइपिंग टेस्ट नहीं है। इसके लिए सिर्फ कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है, उसके बाद इंटरव्यू होंगे और देन आपकी सिलेक्शन हो जाएगी, राइट। और यहाँ पर आपको ये भी क्लियर करता चलूँ कि जो फिजिकल टेस्ट होगा वो सिर्फ यूनिफॉर्म पर्सन का होगा, जिन्होंने यूनिफॉर्म पर्सन वाली पोस्ट के लिए अप्लाई किया, जैसे कि कांस्टेबल, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर, इंस्पेक्टर वगैरह, ड्राइवर, कांस्टेबल वगैरह के लिए इनका फिजिकल टेस्ट होगा। तो अब बात कर लेते हैं कि सिलेबस मोस्ट जो एक्सपेक्टेड सिलेबस है वो क्या होगा। लेकिन यहाँ पर एक और बात मुझे याद आ गई है कि जैसे असिस्टेंट का आपने 6 वीक का IT का कोर्स करना है विद इन 1 ईयर आफ्टर सिलेक्शन, इसी तरह से UDC और LDC का भी 6 वीक का बेसिक IT ट्रेनिंग कोर्स है और जिसके अंदर MS आपका ऑफिस भी शामिल होगा। ठीक है,
और यहाँ पर MS ऑफिस के हवाले से दोस्तों मेरा एक कोर्स पड़ा हुआ है चैनल पर, प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की और एक्सेल की, ठीक है। तो आपने उनको लाजमी वॉच कर लेना है अगर आप इंटरेस्टेड हैं MS ऑफिस सीखने में। इसके अलावा बाकी पावर पॉइंट और MS एक्सेस वगैरह के हवाले से भी मैं जल्दी वीडियोज़ अपलोड करूँगा। अब बात कर लेते हैं सिलेबस की। मोस्ट एक्सपेक्टेड सिलेबस आपको बता रहा हूँ, 100% कन्फर्म नहीं है क्योंकि ऑफिशियल FIA की जानिब से ये सिलेबस अनाउंस अभी नहीं हुआ और ना ही इनकी वेबसाइट पे कोई ऐसी पोस्ट लगी है, ठीक है। ये मैं आपको अपने एक्सपीरियंस की बेस पे और जो प्रीवियस रिकॉर्ड है उसकी बेस पे आपको बता रहा हूँ सिलेबस, और मोस्ट एक्सपेक्टेड 70 to 80% यही सिलेबस होने वाला है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव बेस्ड टेस्ट है और इसमें यह कि आपका सबसे पहले इंग्लिश, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट हर पेपर की जान होती है, हर पेपर में ये इंग्लिश आती है और इसमें सेंटेंस कंप्लीशन होते हैं। इसके साथ साथ ग्रामर का पोर्शन होता है। ग्रामर के पोर्शन में आपका डायरेक्ट इनडायरेक्ट हो सकती हैं, पैसिव वॉइस एक्टिव वॉइस हो सकते हैं, प्रेपोजिशंस हो सकती हैं, पार्ट्स ऑफ स्पीच हो सकते हैं, और आपकी और दूसरी साइड पे इंटोनियम सिनोनियम और वोकेबलरी वर्ड सब्स्टिट्यूट के MCQs आपसे पूछे जा सकते हैं। पार्ट्स ऑफ स्पीच को भी लाजमी आपने देख लेना है। सेकंड नंबर पे इसका पाक स्टडी का पोर्शन होगा, ठीक है। पाक स्टडी आपने 9th और 10th की पाक स्टडी जो है वो आपने देख लेनी है, हो सके तो फर्स्ट ईयर की भी आप देख लीजिएगा, ठीक है। और इसके अलावा इस्लामियात का पोर्शन इसमें होगा, और इस्लामियात के पोर्शन के बाद GK, जनरल नॉलेज और करंट अफेयर, और इसमें स्पेशली FIA का जो एक्ट है, ठीक है, वो आपने लाजमी देख लेना है। चाहे आप जिस मर्जी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, आपने FIA एक्ट को बहुत अच्छे तरीके से समझ के और इसको रिमेंबर कर लेना है। इसमें इंपॉर्टेंट जितने भी पॉइंट्स हैं, यहाँ पर FIA जो इंस्टीट्यूट है, जो इदारा है, इससे रिलेटेड भी आपने लाजमी देख लेना है कि इसका करंट DG कौन है, डिप्टी जनरल कौन है, डायरेक्टर जनरल सॉरी, और इसके अलावा FIA का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, FIA कब बनी, इसका मकसद क्या है FIA का, और FIA किस पेरेंट इदारे के अंदर आता है, यानी देख लेना है कि FIA किसके अंडर काम करता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट दोस्तों, इसके अलावा दोस्तों कंप्यूटर से रिलेटेड सेक्शन होगा जिसमें आपसे आप बेसिक कंप्यूटर से क्वेश्चन हो सकते हैं, और MS ऑफिस जिसमें वर्ड एक्सेल वगैरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। शॉर्टकट कीज बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने इनको कम से कम 150 शॉर्टकट कीज आपने 100 से लेकर 150 शॉर्टकट कीज आप याद कर लें, ठीक है। इनमें से भी जरूर पूछे जाएंगे। जी तो दोस्तों ये तो था टेस्ट सिलेबस। यहाँ पर एक और टिप देता चलो कि जब आपका कंप्यूटर पे टेस्ट होगा तो टाइम का आपको पता भी नहीं चलेगा, टाइम बहुत ही स्विफ्टली आपका गुजर रहा होगा। यानी अगर 60 मिनट का टाइम है तो आपको ऐसे लगेगा जैसे आधा घंटा या 40 मिनट हुए हैं। तो आपने जल्द से जल्द अपने जो क्वेश्चंस हैं उनको आपने सॉल्व करना है। और आपने अगर 60 मिनट का टाइम है तो आप यूं अज्यूम करें, यूं समझे कि 40 मिनट का टाइम है, तो तभी आप टाइमली इसको पेपर को फिनिश करेंगे और एट द एंड आपका रिजल्ट भी उसी टाइम अनाउंस कर दिया जाएगा। सो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी और आपको कुछ ना कुछ जो इन्फॉर्मेशन है वो नई मिली होगी और आपके काम आएगी। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, और ऐसी मजीद इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल लाजमी से सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।